वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी सर दर्द, जुखाम और खांसी हो गई है तो उससे राहत पाने के लिए एक काढ़ा जिससे आप एक दिन में ठीक हो सकती हैं। सबसे पहले आपको लेनी है तुलसी की पत्तियाँ, अदरक के कुछ टुकड़े, शहद, काली मिर्च और लौंग। फिर इसको कूट लेना है अच्छे से। कूटने के बाद आप इसको साइड में निकाल लीजिए। फिर आप एक पैन में लीजिए पानी और ये अपना इंग्रेडिएंट सारे इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देंगे 3-4 मिनट तक। जब ये बॉईल हो जाएगा तो इसे छान लेंगे और इसे एक दिन में एक बार पिएंगे तो आपका जुखाम 2-3 दिन में ठीक हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।